नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे इस चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज के बदलते परिवेश में खान-पान में भी कुछ न कुछ बदलाव आ रहा है, क्योंकि आज वो पुराने ज़माने के बिना मिलावट के शुद्ध खाद्य सामग्री नहीं रही। इसी कारण आज के इस आधुनिक युग में बीमारियों का अंबार लगा पड़ा है, जिसमें से एक है घुटने का दर्द। कई बार हमने अपने बड़े बुजुर्गों को घुटने के दर्द से परेशान देखा है। दिन रात दवाई खाने से भी उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, चलने फिरने में बहुत परेशानी होती है। साथ ही घुटने को मोड़ने में, उठने बैठने में काफी दिक्कत आती है और घुटने में से टक टक की आवाज आती है। उठ नहीं पाते या बैठते ही दर्द होता है। तो आज मैं आपको कुछ देसी नुस्खे बताऊंगी जो घिसे घुटनों को भी मजबूत बना देगा। इसमें सबसे पहले है दोस्तों, हार श्रृंगार का पौधा। हार श्रृंगार का पौधा घुटनों के दर्द के लिए बहुत उपयोगी है। इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से जोड़ों के दर्द और सूजन में आराम मिलता है। इसके अतिरिक्त हार श्रृंगार के तेल को दर्द वाली जगह पर लगाने से भी आराम मिलता है, क्योंकि पत्तों में, हार श्रृंगार के पत्तों में वातहर गुण होते हैं जो जोड़ों के दर्द को कम करने में मदद करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताऊं, कनेर का पौधा, जिसे कि ओलिएंडर भी कहा जाता है, ये जोड़ों के दर्द में बहुत फायदेमंद होता है, खासकर कनेर की पत्तियां। दोस्तों, कनेर की पत्तियों को पीसकर तेल में मिलाकर मालिश करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। कनेर की कुछ पत्तियां ले, उन्हें पीसकर पेस्ट बना ले। इस पेस्ट को जैतून के तेल या किसी अन्य तेल के साथ मिलाकर नियमित मालिश करने से जोड़ों के दर्द में बहुत फायदा होगा। आप जानते हैं, जोड़ों के दर्द में मेथी और अजवाइन का तेल बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, घुटने के दर्द में मेथी और अजवाइन का तेल, जिसे मेथी का बीज भी कहा जाता है, हमने वो मेथी का उपयोग करना है। इनमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा ये तेल जोड़ों को चिकनाई देने और गतिशीलता में सुधार करने में मदद करता है। 1 चम्मच मेथी दाना और अजवाइन को तेल में गरम करें। उसके बाद काफी देर गरम करने के बाद उसको नितार कर छान लें। ठंडा होने पर उसके तेल से घुटने के दर्द वाले हिस्से पर धीरे धीरे मालिश करें। नियमित रूप से मालिश करने पर घुटने के दर्द में जरूर राहत मिलेगी। आइए जानते हैं, घुटने के दर्द में सरसों और लहसुन का तेल कैसे उपयोगी है। लहसुन को सरसों के तेल में भूनकर लगाने से दर्द और सूजन में राहत होती है। लहसुन के कुछ कलियों को छीनकर सरसों के तेल में भून लें। लहसुन को तब तक भूनें जब तक वह काला ना हो जाए। तेल को थोड़ा ठंडा करें, एक शीशी में नितार कर रख लें और नियमित घुटने पर उस तेल की मालिश करने से हमें घुटने के दर्द में राहत जरूर मिलेगी। अखरोट घुटने के दर्द में बहुत उपयोगी है, क्योंकि अखरोट में सूजन रोधी गुण होते हैं। अखरोट ओमेगा 3 फैटी एसिड का भी अच्छा स्रोत है, जो जोड़ों के दर्द और सूजन को आराम करने में मदद करता है। रोजाना अखरोट का सेवन करने से घुटने के दर्द से काफी राहत मिल सकती है। आइए जानते हैं, मोटा अनाज मिलेट्स किस तरह से घुटने के दर्द में उपयोगी है। दोस्तों, मोटे अनाज या मिलेट्स में फाइबर, विटामिन, कैल्शियम, खासकर बाजरे में कैल्शियम और खनिज से भरपूर होते हैं, जो कि सूजन को कम करने और जोड़ों के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। मोटे अनाज जैसे रागी, बाजरा, ज्वार, ये कैल्शियम, मैग्नीज और एंटीऑक्सीडेंट का अच्छा स्रोत माने जाते हैं, जो हड्डियों और जोड़ों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। दोस्तों, इसके अतिरिक्त हमें जोड़ों से दर्द से बचने के लिए भोजन में फल और सब्जियों को शामिल करना चाहिए। नारियल, सेब, संतरे, मौसमी, केले, नाशपाती, तरबूज और खरबूजा भी हमें रोज सेवन करना चाहिए। दूध और दूध से बनी चीजें भरपूर मात्रा में खाएं। कच्चा पनीर भी भोजन में शामिल करें, इससे आपके घुटने के दर्द में कमी आएगी।
दोस्तों आज हमने जो भी घुटने के दर्द के इलाज के बारे में जानना है, कृपया अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क करके उसको लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।